अस्सलाम वालेकुम। ये सारे हमारे फ्रेंड बैठे हुए हैं और ये हमारा जो सबसे जो ख़ास जो है ना हमारा एक एक्टर, हम जो ना हमें इसको मल्टी टैलेंट कह सकते हैं। ये जो ना अयाज़ भाई, अयाज़ अताई ठट्ठा से, और ये हम बॉलीवुड के जो भी एक्टर्स हैं उनकी बखूबी से जो ना वो वॉइस निकाल सकता है। चलो अब सुनते हैं इसके मुँह से। अरे कैसे बताऊं, क्या सुनेगा तू? हाँ, नाना की आवाज सुनेगा? अरे कैसे बताऊं तुम मेरे लिए क्या हो? तुम पीत हो, मन पीत हो, गुल पीत हो। अरे कैसे बताऊं तुम मेरे लिए क्या हो? है मौसम, बता ना, क्या पिएगा, क्या खाएगा और क्या सुनेगा? परेश परेश रावल की आवाज सुनेगा क्या? परेश परेश रावल। ये बाबर बाबा, ये मस्त कड़ाई खा के सो जाएगा। ये राजो, ईद का बड़ा दिन है, जा कुछ लेके आ। ये खोपड़ी तोड़ उसका साले का, किधर गया रे? सुनील शेट्टी। बाहू भाई। कैसे है? आज मैं आया हूँ सिवियो पे, कराची में बहुत हल्ला गुल्ला लगा हुआ है। आज हम बात करेंगे, हमारे दोस्त भी है यहाँ पे। अब बताओ, ये सनाहुल्ला है, ये मुजम्मिल है। मुजम्मिल नहीं, कौन था? अरे क्या है नाम तुम्हारा? मुजफ्फर लासी। मुजफ्फर लासी। शहबाज ही खड़ा हुआ है, शहबाज जाखड़ो खड़ा है। तो आपको यहाँ पे क्या लग रहा है, क्या करने आए हैं आप? हम यहाँ पे घूमने आए हैं और क्या करना है। अरे घूमने तो सब आते हैं भाई, वजह क्या है? वजह ये एंजॉय करने है और क्या वजह होगी। एंजॉय करने आए हो? बहुत सही है। आपको सुनने आए अभी। आप भी सुनाओ कुछ, जो हमारे जो ना अपनी कला है वो सुनाए। मेरे अनुराधा को देखा क्या तुमने? मेरे अनुराधा चली गई है। वो शक्ति है ना, शक्ति किधर है? शक्ति यहाँ पे घूम रही है। आओ, मैं तो शक्ति हूँ, ताकत की ताकत की ताकत। है ना, ऐसा थोड़ी होता है। मेरा जादू भी सीढ़ियों पे आया था, वो भी गुम हो गया। यहाँ पे सब आए, ये भी ना गुम हो जाए। आपको पता है मेरा जादू किधर गया?